সৃজন খবর বাংলা, খবর যেখানে জীবনের কথা বলে। কর্ণগুড় রাজরাজেশ্বরী মঠে জগৎগুরু শঙ্করাচার্য স্বামী স্বরূপানন্দ সরস্বতীর মূর্তি স্থাপনা হতে চলেছে আগামী পয়লা জুলাই শনিবার। সোমবার গুরু পূর্ণিমাতে হবে স্ফটিক শিবলিঙ্গের প্রতিষ্ঠা। এই উপলক্ষে গুরু পূর্ণিমায় কর্ণগুড় রাজরাজেশ্বরী সেবা মঠে এক বিশাল ভাণ্ডারা ও নগর ভোজেরও আয়োজন করা হয়েছে। উল্লেখ্য, 1996 সালে মাঘী পূর্ণিমায় জগৎগুরু শঙ্করাচার্য স্বামী স্বরূপানন্দ সরস্বতী কর্ণগড়ে বারো মন্দিরের পাশে এই রাজরাজেশ্বরী সেবামঠ প্রতিষ্ঠা করেছিলেন। গত বছর এই মঠের 25 বছর অতিক্রম করে। ইতিমধ্যেই গুরুজিও ব্রহ্মলোক প্রাপ্ত হন, তাই গুরুজির স্মরণে তার এই মূর্তি স্থাপনা হতে চলেছে বিশাল ধুমধাম করে। ইতিমধ্যেই রাজস্থান থেকে গুরুজির সেই মূর্তিও এসে পৌঁছেছে মন্দিরে, তৈরি হয়েছে আলাদা সুদৃশ্য মন্দিরও। এছাড়াও এই উপলক্ষে 7 দিনে উৎসব শুরু হয়েছে গত 27 জুলাই থেকে। বারাণসী থেকে এসেছেন 8 জন 4 বেদের পণ্ডিতদের একটি দল। যোগাচার্য সুনীল লক্ষ্মীকান্ত দীক্ষিতের নেতৃত্বে এই 8 জন পণ্ডিত প্রতিদিন যাগযজ্ঞ, বেদপাঠ, পুজো অর্চনা করছেন, হচ্ছে নবগ্রহ যজ্ঞ। যে স্ফটিক শিবলিঙ্গ প্রতিষ্ঠা হবে সেই শিবলিঙ্গকে 7টি নিবাসে অধিবাস করা হচ্ছে, যার মধ্যে জলাধিবাস, অন্নাধিবাস, ঘৃতাধিবাস, পুষ্প অধিবাস, ফলাধিবাস এবং শয়নাধিবাসও রয়েছে। 81টি পবিত্র ঘটের জলে হচ্ছে গুরু সিংহাসন পবিত্র করার কাজও। গোটা মঠ চত্বর ও জিটি রোডের ওপর রঙিন আলোয় সাজানো হয়েছে। কর্ণগড় রাজরাজেশ্বরী মঠের প্রধান পুরোহিত সচ্চী স্বরূপ মহারাজ বলেন, গুরুজি গত বছর ব্রহ্মলোক প্রাপ্ত হয়েছেন, কিন্তু তিনি সবসময়ই আমাদের মধ্যেই বিরাজমান। তাই আমাদের সমস্ত গুরু ভাইরা মিলে এই মঠে গুরুজির প্রতীকস্বরূপ মূর্তি স্থাপনা করার সিদ্ধান্ত নেওয়া হয়েছে, সঙ্গে স্ফটিক শিবলিঙ্গেরও প্রতিষ্ঠা হবে। আমরা সব গুরু ভাইরা চাই গুরুজির উদ্দেশ্য সনাতন ধর্মের রক্ষা ও মানব সেবা করার তার যে লক্ষ্য, সেই উদ্দেশ্যে এই মূর্তি স্থাপনা। আমরা ফিরে আসছি সেই খবরে একটি বিরতির পর। নবগ্রাম পিপলস কোঅপারেটিভ ব্যাংক, আধুনিক ব্যাংকিং পরিষেবার যাবতীয় সুযোগ। আপনার ব্যাংক, আপনার পরিবারের ব্যাংক। কর্ণগড় মাদার ইন্টারন্যাশনাল স্কুল অ্যাফিলিয়েটেড টু সেন্ট্রাল বোর্ড অফ সেকেন্ডারি এডুকেশন, নিউ দিল্লি। অ্যাডমিশন গোয়িং অন। ওম জুয়েলার্স এ সোনার পরশে পাবে আপনার সৌন্দর্য অনন্য রূপ। কর্ণগড়ের ওম জুয়েলার্স। পৌনিক ট্রাভেলস, যে কোনো অনুষ্ঠানে যে কোনো ধরনের গাড়ি ভাড়ার জন্য যোগাযোগ করুন। সাঁতার কাটুন, ভালো থাকুন। কর্ণগড় পশ্চিম উন্মেষ সাঁতার প্রশিক্ষণ কেন্দ্রে ভর্তি চলছে, নৈটি রোড, ফড়ালপুকুর। যোগাযোগ 9836801142। सभी वेदों के विद्वान आचार्य के सहित यहाँ पधारे हैं और परम पुनीत गंगा के तट पर यहाँ राजराजेश्वरी भगवती के सान्निध्य में, 64 योगिनियों के सान्निध्य में और इस परम पुनीत राजराजेश्वरी आश्रम में यहाँ पर ब्रह्मलीन जगद्गुरु शंकराचार्य स्वामी श्री स्वरूपानंद सरस्वती जी के
कृपा पात्र सभी शिष्य भक्तों द्वारा यहाँ पर उनकी प्रतिकृति पाषाणमयी मूर्ति का अनावरण उद्घाटन समारोह 5 दिन की भव्य प्रतिष्ठा समारोह का आयोजन किया जा रहा है। यह आयोजन विगत 27 तारीख से आरंभ हुआ कल से और 1 तारीख को अभिजीत मुहूर्त में यहाँ पर स्वामी जी की मूर्ति का अनावरण और उनकी प्रसन्नता के लिए स्फटिक शिवलिंग की स्थापना दिव्य मुहूर्त में 1 तारीख को की जाएगी। आचार्य भगवान की जय, गुरुदेव महाराज की जय। ये सनातन धर्म के गुरुजी ने सनातन धर्म के लिए यहाँ पे ये कार्यक्रम का हम लोग कर रहे हैं, उनको स्थापित कर रहे हैं यहाँ पे माने गुरुजी यहाँ पे विराजमान होंगे और उन्हीं के उपलक्ष में ये अनुष्ठान किया जा रहा है और शिवलिंग का प्रतिष्ठा उन्हीं के उपलक्ष में किया जा रहा है। जय जगतगुरु शंकराचार्य भगवान की जय। ये मंदिर की स्थापना राजराजेश्वरी सेवा मठ में माँ त्रिपुर सुंदरी की स्थापना गुरुजी ने ही इनकी प्राण प्रतिष्ठा की और हम कलकत्ते के सभी भक्तों की ये इच्छा रही कि आज गुरुजी को मूर्ति रूप में हम यहाँ पर स्थापित करें और उसी के साथ में हम लोगों ने एक शिवलिंग की स्थापना की जो उन्हीं का प्रतिरूप के रूप में हमको मूर्ति रूप दिया जाए, इसीलिए ये अनुष्ठान ये कार्यक्रम सब उसी उपलक्ष्य में हो रहा है। धर्म सम्राट जगत शंकराचार्य भगवान की। पिछले वर्ष पूज्य महाराज श्री ब्रह्मलीन हो गए थे और सूक्ष्म रूप से तो वो हम लोगों के साथ हैं ही, मूर्त रूप में महाराज जी की समस्त आश्रमों में उनके प्रतीक रूप में उनकी मूर्ति स्थापित की जा रही है। उसी उपलक्ष्य में यहाँ पर 7 दिवसीय प्रोग्राम चल रहा है, उसके अंतर्गत यहाँ प्रतिष्ठा भगवान शंकर स्फटिक के शिवलिंग की प्रतिष्ठा का आयोजन किया गया है। मूर्ति भगवान शंकराचार्य जी की रहेगी। समस्त गुरु भाइयों ने ये निर्णय किया कि सनातन धर्म की रक्षा के लिए पूज्य महाराज श्री का जो लक्ष्य उद्देश्य था उसकी पूर्ति होती रहे और हम लोगों का मानव जीवन उनकी सेवा करते हुए, सनातन धर्म की सेवा करते हुए, उनका चिंतन करते हुए चला जाए, यही गुरु जी का उद्देश्य था। उस उद्देश्य को पूरा करने के लिए यहाँ पर कार्यक्रम चल रहा है। 1 तारीख को यहाँ पर प्रतिष्ठा है, प्रतिष्ठित लोगों को समस्त भक्तों को बुलाया गया, हजारों की संख्या में लोग यहाँ आएंगे ऐसा हम लोगों का अनुमान है और ऐसी प्रार्थना भक्तों से हम लोगों ने किए भी हैं और समस्त भक्त उत्साहित हैं कि पूज्य महाराज श्री का मूर्त रूप में यहाँ स्थापना उनकी हो रही है, सभी भक्त लोग यहाँ आएंगे। Yeah,
सृजन खबर बांग्ला न्यूज़।